नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जेड एच के बारे में। ये ऐप है सैमसंग की। इस ऐप के बारे में हम आपको कुछ डिटेल देंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं टेक्नो निखिल चैनल को। चलिए शुरू करते हैं। चलिए ओपन करते हैं अपनी ऐप को। देखिए ये ओपन हो चुकी है। कुछ इस तरीके का इंटरफेस है इसका। थोड़ा सा लोड होगा। ये लोडिंग चल रही है। देखिए ये ओपन हो चुका है। डन। देखिए आपको यहाँ पे कैटेगरी मिलेगी वॉलपेपर्स, लाइव वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, गेम्स, आइकन, विजेट्स। इनमें से आप कोई भी चीज़ सेट कर सकते हैं। जैसे मुझे करना है वॉलपेपर, ये वाला वॉलपेपर अपनी होम स्क्रीन पर लगाना है। चलिए लगा देते हैं सेट वॉलपेपर। देखिए ये सेट हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हो। अब यहीं से नोटिफिकेशंस भी लगा सकते हैं, अपनी रिंगटोन्स भी बदल सकते हैं। कुछ ऐड्स आएंगे उन्हें स्किप कर दीजिए। देखिए यहीं से आप लाइव वॉलपेपर्स देख सकते हैं। यहीं से आप रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, जैसे मुझे पसंद आई। ये अभी लेटेस्ट चल रहा है। देखिए सेट रिंगटोन पर क्लिक करने के बाद ये आपका सेट हो जाएगा। और आप यहीं से कैटेगरी में जा सकते हैं। आपको कैसी कैटेगरी पसंद है, बॉलीवुड, हॉलीवुड, ब्लूज सॉन्ग्स, चिल्ड्रंस, क्लासिकल, आप जैसे चाहे वैसा चुन सकते हैं। और यहीं से आप नोटिफिकेशंस की भी चेक कर सकते हैं। यहीं से आप कोई भी लगा सकते हैं। पिकाचू? अरे यार, एक और और यहीं से आप आइकन्स भी चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे मुझे करना है ये वाला आइकन पर क्लिक करने के बाद ऑडिट क्या चीज़ करनी है आपको कैटेगरी देगा। हमें करनी है फेसबुक। देखिए सेट आइकन आपकी होम स्क्रीन पर जाके सेट हो जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिए। जय हिंद, वंदे मातरम।